हेलो एवरीवन, हाउ आर यू ऑल? आई होप ऑल ऑफ यू आर वेल एंड सेफ। सिटिंग एट होम एंड लर्निंग फ्रॉम होम इज लिटल डिफिकल्ट एज वी कंपेयर टू क्लासरूम टीचिंग एंड क्लासरूम लर्निंग। डोंट फील सैड, कैम्ब्रिज इंटरनेशनल स्कूल दसवा इज हेयर टू हेल्प यू आउट एट दिस टाइम ऑफ क्राइसिस COVID-19 पेंडेमिक। माई सेल्फ गीता फ्रॉम कैम्ब्रिज इंटरनेशनल स्कूल दसवा, यूर पोलिटिकल साइंस टीचर, एंड टूडे आई एम गोइंग टू टीच यू चैप्टर जुडिशरी। And the topics I would be covering in this video will be judicial activism, PIL and SAL, and further negative and positive impact on political system, the things we will do. Judiciary. Before going to further topic, let me tell you what is judiciary. As I told you earlier, judiciary means judge, high court, supreme court, advocate, to give proper decision to all the country and maintain the dignity of each. So judiciary means protect rule of law, means equality of all before law, settles disputes, all kinds of disputes, safeguards the right of individual means your dignity, check the possibility of despotism, ताकि कोई dictator ना हो जाए. So judges are there, judicial system is there, and supreme court, high courts are there. Judicial activism. Now our topic starts, judicial activism. What is judicial activism? Many people think that this is a different thing, as revolutionized the functioning of judiciary and made it more people friendly. The chief instrument through the judicial activism has flourished in India is PIL, your one mark answer, public interest litigation, or you can say SAL, social action litigation. So what is PIL and what is SAL? You can get the same topic from page number 135. In brief, I am telling you how and when did it emerge, PIL and SAL. In normal course of law, an individual can approach the courts only if he or she has been personally aggrieved. That is to say, a person whose rights have been violated or who is involved in a dispute could move to the court of law. Now, sum up करती हूँ. Judicial activism is flourished in India mainly through the public interest litigation, PIL or SAL. In normal case, a person can approach to the high court in personally aggrieved cases. Now, in 1979, Supreme Court decided to hear a case filed by a third party. अब एक जिसने केस किया, एक जिसके ऊपर केस किया, बट 79 में कोर्ट ने सोचा हम तीसरी पार्टी की भी बात सुनेंगे. अब ये कहता द कोर्ट नाउ ट्रेंड सेट टू लिसन थर्ड पार्टी वेयर द केस वॉज फाइल्ड नॉट बाय द ग्रीव पर्सन बट बाय द अदर्स ऑन देयर बिहाफ. एज द केस इन्वॉल्व अ कंसिडरेशन इज एन इश्यू ऑफ पब्लिक इंटरेस्ट. ठीक है, मान लो पब्लिक इंटरेस्ट की बात है. तो इट एंड सच अदर केसेज केम टू बी नोन एन पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन. ऐसे वाले केसेज को हम सिर्फ दो पार्टीज में नहीं, हम पब्लिक इंटरेस्ट की बात करते हैं तो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में इसको डालते हैं. फाइन, वन मोर थिंग आई एम एडिंग हियर. सच अदर केसेस केम टू बी नॉन एज पब्लिक इंटरेस्ट. फाइन, अराउंड द सेम टाइम द सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो टुक अप द केस अबाउट राइट ऑफ प्रिजनर्स. कैदियों का भी उन्होंने केस लिया, तो उसमें क्या था, दिस ओपन द गेट फॉर लार्ज नंबर ऑफ केसेज वे पब्लिक स्पिरिटेड सिटीजन एंड वॉलंटियर they were you can say volunteer organization can file the case to protect the public interest, betterment of life condition of poor, protection of environment, etc. So judiciary also started to consider case not only basis on newspaper and reports and postal complaints, but also on the other objects also. Like it was felt that courts and that individual as a part of society must have the right to seek justice wherever such rights are violated. जहाँ जहाँ पर जिसके right खराब हुए हैं तो court के पास ये right है उनको check करने का. Further, I am telling you relevance of judicial activism. कहाँ तक ये सही है, आप यहाँ पर ये भी लिख सकते हो the positive point. Okay, and this will be the first question you will write in copy. जुडिशियल एक्टिविज्म लिख के, डेफिनेशन लिख के, नाउ यू विल राइट डेफिनेशन में यू विल राइट PIL एंड SAL दोनों लिख के, 1979 की बात कह के, देन यू विल स्टार्ट योर क्वेश्चन. पॉजिटिव इम्पैक्ट मीन्स
relevance of judicial activism. Now first, judiciary has expanded the idea of rights. Clean water, unpolluted water, decent living, etc. are now considered as the right. आपका हक है कि आपको साफ हवा मिले, आपका हक है कि आपको साफ पानी मिले, अनपोल्यूटेड वाटर ना हो, तो ये सारे आपके हक हैं. नाउ जुडिशियल एक्टिविज्म में हम इसको ऐड करते हैं. फाइन. सेकेंडली, जुडिशरी इज अप्रोचेबल ऑफ द पुअर सेक्शन ऑफ द इंडियन सोसाइटी. नाउ आई टोल्ड यू पब्लिक स्पिरिटेड सिटीजन एंड सोशल ऑर्गेनाइजेशन कैन फाइल केस ऑन बिहाफ ऑफ द नीडी एंड डिप्राइव. गरीब लोगों या जरूरतमंद लोगों के बिहाफ पर ये केस फाइल कर सकती हैं जुडिशरी में. नाउ थर्ड पॉइंट, यू विल राइट इट हैज पोस्ट एग्जीक्यूटिव अकाउंटेबिलिटी. अदरवाइज अकाउंटेबिलिटी नहीं होती उसकी अगर जुडिशरी का पीछे डर ना होता. अब क्योंकि जुडिशरी का डर है, एग्जीक्यूटिव अपना काम ढंग से करेगा. यू कैन राइट लाइक जुडिशियल एक्टिविज्म हैज हैड मेनी फोल्ड इम्पैक्ट ऑन द पोलिटिकल सिस्टम. इट हैज डेमोक्रेटाइज द जुडिशियल सिस्टम बाई गिविंग जस्ट नॉट टू इंडिविजुअल बट ऑल्सो ग्रुप ऑफ एक्सेस टू कोर्ट. इट हैज पोस्ट एग्जीक्यूटिव अकाउंटेबिलिटी. इट हैड ऑल्सो मेड एन अटेम्प्ट टू मेक इलेक्टोरल सिस्टम मच मोर फ्री एंड फेयर. द कोर्ट आस्क्ड कैंडिडेट कंटेस्टिंग इलेक्शन टू फाइल एफिडेविट. आपको पता एफिडेविट क्या होता है? आई टोल्ड यू एफिडेविट इज दैट काइंड ऑफ रिटन डॉक्यूमेंट, ऑफिशियल डॉक्यूमेंट इन विच कैंडिडेट्स फुल डिटेल क्रिमिनल बैकग्राउंड, एजुकेशन, देन प्रॉपर्टी सिस्टम, ऑल द थिंग्स विल बी रिटन एंड दैट एफिडेविट शुड बी पब्लिक. वो कैंडिडेट को दिखाना पड़ता है और उसके बाद देन इट्स माई ड्यूटी कि मैं अपना वोट उसको देती हूँ कि नहीं देती हूँ. सो इट इंडिकेट्स देयर असेट कंटेस्टिंग इलेक्शन टू फाइल एफिडेविट. इट मीन्स इनकम अलॉन्ग विद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, वो सब कुछ वो लिखेगा कैंडिडेट, उसको एफिडेविट को देना पड़ेगा सो दैट द पीपल कुड इलेक्ट द रिप्रेजेंटेटिव बेस्ड ऑन द एक्यूरेट नॉलेज. फिर वो एफिडेविट पढ़ के मेरी मर्जी है कि दैट कैंडिडेट डिजर्व माई वोट और नॉट. तो दिस इज ऑल्सो द पॉजिटिव पॉइंट ऑफ जुडिशियल एक्टिविज्म. नाउ एवरी कॉइन हैज टू साइड. नेगेटिव साइड ऑफ जुडिशियल एक्टिविज्म, द सेम टॉपिक यू विल गेट फ्रॉम पेज नंबर 136 एंड 137 व्हेन यू विल राइट दिस क्वेश्चन, बट मेक इट वन क्वेश्चन ओनली जुडिशियल एक्टिविज्म. फिर उसके बाद पॉजिटिव पॉइंट, नाउ यू विल राइट नेगेटिव पॉइंट. इट ओवर बर्डन द कोर्ट. हाँ, काम ज्यादा हो जाता है कोर्ट्स का. इट ओवर बर्डन द कोर्ट. देर इज हाउएवर नेगेटिव साइड टू ऑल्सो. लार्ज नंबर ऑफ PIL कितनी सारी हो जाती हैं. द आइडिया ऑफ प्रो एक्टिव जुडिशरी इन द फर्स्ट प्लेस इट हैज ओवर बर्डन द कोर्ट. तो सेकेंड इट हैज ब्लर्ड द डिस्टिंक्शन. क्लियर नहीं होता बिटवीन द एग्जीक्यूटिव एंड लेजिस्लेचर ऑन द वन हैंड, द जुडिशरी ऑन द अदर हैंड. पता नहीं चलता एग्जीक्यूटिव का काम कौन सा है, लेजिस्लेचर का कौन सा, जुडिशरी का कौन सा. तो ब्लर पिक्चर सामने आती है. इट इज़ नॉट क्लियर. मीन्स यू कैन से लाइक द कोर्ट हैज बीन इन्वॉल्व इन रिजॉल्विंग क्वेश्चन विच बिलोंग टू द एग्जीक्यूटिव. तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाती है. नाउ वी विल चेक द आंसर विच वी हैव डन इन आर लास्ट वीडियो. दिस वॉज द होमवर्क, स्मॉल होमवर्क दैट आई हैव गिवन यू एंड आई हैव टेकन दिस पिक्चर फ्रॉम योर बुक एंड आई टोल्ड यू दैट वी विल सॉल्व इट इन आर नेक्स्ट वीडियो एंड आई होप यू ऑल्सो हैव सॉल्व. सो लेट्स चेक. Disputes between state of Bihar and Union of India will be heard in Supreme Court. Appeal from District Court of Haryana will go to High Court, क्योंकि वो High Court का मामला है. Single integrated judiciary, single constitution. Declaring of law unconstitutional, judicial review. दोबारा उसको सोचने पर मजबूर करता है. This is judicial review. My dear students, this is the time to learn, revise and write as well. So your first question, even you will write today one question only. What do you mean by judicial activism? इसमें आपने PIL, SAL की बात कहनी है और 1979 वाली बात कहनी है. Then make heading, negative point, 3 points, positive point, 3 points. Then your question will be completed for 6 marks. And if you want to draw some kind of flow chart, it is your will. You can. This make your answers presentation very impressive. So, don't forget to observe the cartoon, though we have not any cartoon beside these pages 135 and 136 and 137. But otherwise, wherever side by side there are cartoons related to the topic, you have to observe that carefully because 5 marks answer will come from picture based and cartoon based question.
In my next video, we will clear more topic about judiciary. That would be another topic from judiciary and right. Till then, goodbye and have a wonderful day ahead. Thank you. Stay home, stay safe.